हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज आपको बताने जा रहे हैं टाइपिंग टेस्ट एसएससी, एलडीसी और सीजीएल के बारे में। तो आज देखिए, टाइपिंग जो टेस्ट चल रहा है गौरव टाइपिंग सेंटर में, एसएससी, सीजीएल और सीएचएसएल का। तो इसमें आपको जो टाइपिंग जो स्पीड जो ले रहा है, सीजीएल का है 27 और सीएचएसएल एलडीसी आपका हो गया 35, मतलब 35 का स्पीड हो गया सीएचएसएल एलडीसी में, और सीजीएल में आपको 27 का स्पीड हो गया। तो यहाँ पे देखिए टेस्ट चल रहा है और प्रैक्टिस भी चल रहा है, सीजीएल का भी चल रहा है और सीएचएसएल का भी चल रहा है। तो यहाँ आपको जो निगेटिव जो देता है 5% दोनों एग्जाम में जहाँ तक। तो हम लोग जितना कम से कम गलती मारेंगे तब मेरा स्पीड आ जाएगा और नेगेटिव कंट्रोल रहेगा तो बढ़िया रहेगा। और इसके बाद आपको देखिए, यहाँ जो टेस्ट जो चल रहा है एसर कीबोर्ड पे चल रहा है। जो आपको एग्जाम में कीबोर्ड देता है एसर कंपनी का, वो कीबोर्ड यहाँ पे अवेलेबल है। उस कीबोर्ड पे आप अपना टाइपिंग करें, टेस्ट मारें, तो अपना बढ़िया सा आपको रिजल्ट भी बन जाएगा। अदर कीबोर्ड पे टाइपिंग बिल्कुल नहीं करें। जब भी टाइपिंग करने के लिए बैठें तो एसर पे ही टाइपिंग करें, चाहे प्रैक्टिस भी करें तो एसर पे ही करें। और देखिए यहाँ पे भी जो स्पीड जो है आपका 27 का सीजीएल और सीएचएसएल आपका हो गया 35 का। तो आप लोग जितना जल्दी जल्दी आपका टेस्ट ज्वाइन कीजिए, क्योंकि सीजन में आपको ज़्यादा समय नहीं बच रहा है। आपका अक्टूबर में है, 25, 26, 27 अक्टूबर को सीजीएल है। सीजीएल आपको मेंस और टाइपिंग दोनों लेगा। इसके बाद 2 नवंबर का आपका डेट दिया हुआ है सीएचएसएल एलडीसी का, टाइपिंग टेस्ट का और मेंस का भी। इसलिए आप लोग जितना जल्दी आप लोग ज्वाइन कीजिए और अपना रिजल्ट सुनिश्चित कीजिए।